नमस्ते दोस्तों, अल्पा जयसवाल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे चावल के आटे से पॉपरिंग। पॉपरिंग बनाने के लिए हम 200 ग्राम जितना चावल का आटा लेंगे, आधा कप दही लेंगे, 8 चॉप किया हुआ हरी मिर्च, धनिया और स्वाद अनुसार नमक लेंगे। बाउल में चावल का आटा डालेंगे, फिर उसमें हरी मिर्च डालेंगे, धनिया डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और उसे मिक्स कर लेंगे। फिर उसमें दही डालेंगे और उसे मिक्स कर लेंगे। दही की जगह आप छाछ भी ले सकते हो। फिर उसमें आधा कप जितना पानी डालेंगे। पॉपरिंग बनाने के लिए चावल के आटे का बैटर तैयार कर लेंगे। नॉन स्टिक पैन में 1 चम्मच जितना तेल डालेंगे, फिर उसमें बैटर डालेंगे और बैटर को मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट तक पकाएंगे। बैटर में लम्स न हो, इसलिए बैटर को थोड़ी थोड़ी देर बाद हम चलाते रहेंगे। बैटर को डो फॉर्म में आने तक मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। थोड़ी थोड़ी देर में उसे चलाते रहेंगे। डो फॉर्म में आने के बाद गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। पॉपरिंग के बैटर को ठंडा होने के लिए रखेंगे। फिर हम छोटे छोटे सर्कल बनाएंगे और बीच में होल करेंगे। ऐसे ही सारे पॉपरिंग बना लेंगे। तो हमने पॉपरिंग बना लिए है। फिर उसे तलेंगे। कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रखेंगे। तेल गरम हो जाए फिर पॉपरिंग डालेंगे। और उसे गैस की मीडियम फ्लेम पर 4 से 5 मिनट तक तलेंगे।
2 मिनट बाद पॉपरिंग को पलट देंगे। पॉपरिंग गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाए फिर हम उसे निकाल देंगे। गर्मा गर्म पॉपरिंग पर हम चाट मसाला स्प्रेड करेंगे। पॉपरिंग को टोमेटो केचप के साथ सर्व करेंगे। तो आप टेस्टी और क्रंची पॉपरिंग घर पे बनाकर देखो और अपना अनुभव हमारे साथ शेयर करो। ऐसी नई रेसिपी सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।